Namaste, dear friends. Again, welcome into this new session. In this fresh session, we will solve few numericals which are related to capacitor. Formula hum log jo use karne wale, that is Q is equals to CV, where Q is nothing but the charge, C is capacitance, but always and V is nothing but the potential difference. Another formula which we are going to use is C is equals to A E naught upon B, where C is capacitance, A is nothing but the area of this plates. Then E naught is nothing but the permittivity of the free space, and D is nothing but the separation between these two plates. Okay, so which formula we are going to use? Q is equals to CV and C is equals to A epsilon naught upon D. Let us start with the first question. In this question, we are given that when 1 into 10 power 12 electrons are transferred from one conductor to another conductor. Okay, so you are given two conductors. Let us say they are nothing but the plates. So we have one plate, we have another plate. From this first plate, the number of electrons, that is nothing but 10 into 10 power 12, are transferred into the second plate. Okay, next, a potential difference of 10 volt appears between these two conductors. So when you transfer electrons from one plate to another plate, let us say that this is our first plate, this is our second plate, we are transferring the electron from first plate to second plate, it produces the potential difference of 10 volt. What we need to find, calculate the capacitance of two conductor system, calculate the capacitance of such a system constructed. So we are given that number of electrons is nothing but 10 into 10 power 12. Potential difference is nothing but 10 volt. We need to find the C. So which formula we can use? First, we need to find the Q, that is nothing but from the rule of quantization, Q is equals to NE. N is nothing but number of electrons transferred, which is 10 into 10 power 12. E is nothing but charge of an electron. So 1.6 into 10 power minus 90. तो 10 पावर 12 इलेक्ट्रॉन को अगर आप लेके जाते हो तो कॉरेस्पॉन्डिंग चार्ज कितना वो ट्रांसफर करेगा एज पर दिस रूल q = ne n into e सो कॉरेस्पॉन्डिंग चार्ज इज ट्रांसफर्ड इज नथिंग बट 1.6 into 10 पावर माइनस 7 कूलम. इलेक्ट्रॉन इतना जाएगा तो अपने साथ कितना चार्ज लेके जाएगा 1.6 into 10 पावर माइनस 7 कूलम. ओके, नाउ वी नीड टू फाइंड द c. So we know that Q is equals to nothing but CV. What is the formula of Q? Q is equals to CV. So instead of this Q, we can write C into V is equals to 1.6 into 10 power minus 7, which is answer of this first part. So making C as a subject, 1.6 into 10 power minus 7 divided by V. V is nothing but the potential difference, which is given as 10 volt. So 1.6 into 10 power minus 7 divided by 10, so 1.6 into 10 power minus 8, and then we can convert into the minus 9 power, that is nano. And what is the unit of capacitance? That is nothing but farad. So answer is 16 nano farad. Okay, I hope it bahut easily aapko samajh mein aa gaya hoga. So let us solve another equation which is related to the capacitance. The two plates of parallel plate capacitor are made up of circular disc of radius 5 cm. So, जैसे कि आप सबको पता है, capacitor के पास कितनी plates होती है? दो plate. यहाँ पे जो shape दिया गया है, that is nothing but the circular. So, let us say that we have this two circular plate, जिसकी वजह से एक बनता है capacitor. ये जो दो plate दिया है, उसका radius कितना है? 5 cm. 5 cm is 5 into 10 power minus 2 meter. If the separation between the plate is 1 mm, so separation between this two plate is 1 millimeter. 1 millimeter is equals to 10 power minus 3 meter. Perfect. What is the capacitance? हमें पूछा गया है C, that is capacitance. So we know that capacitance का जो formula होता है वो होता है A E naught upon D. यहाँ पे Q and V के बारे में कुछ नहीं बोला है. So we will not use Q is equals to CV. Okay? अगर Q दिया गया है, V दिया गया है, then only we can use the formula Q is equals to CV. यहाँ पे as per the given data, we have the distance between two plates and we have the R for the circular plate. So we know that in case of circular plate, area is given by pi R square. So area is nothing but pi R square. That is 3.14 into R, which is 5 into 10 power minus 2 the whole square. Now solving this, we have 78.5 into 10 power minus 4. So we have the area, we have the formula A epsilon naught upon D.
एरिया जो हमें यहाँ पे मिला है वो हम यहाँ पे सब्सटीट्यूट करेंगे 78.5 रूट एन पर माइनस 4 एप्सिलॉन नॉट परमिटिविटी ऑफ फ्री स्पेस सबको पता है 8.85 इनटू 10 पर माइनस 12 एंड डी दैट इज सेपरेशन बिटवीन टू प्लेन व्हिच इज 10 पर माइनस 3 दिस इज नथिंग बट नाउ द सिंपल मैथमेटिक्स वी हैव टू सॉल्व दिस टू नंबर्स एंड 10 टू द पावर सो वी विल गेट 694.725 × 10⁻³⁰ माइनस 13 को आप ऐसे भी रख सकते हो अदरवाइज मैंने जैसे कन्वर्ट किया है 10 पर माइनस 12 व्हिच इज पिको एंड यूनिट ऑफ फैरेड सॉरी कैपेसिटेंस इज फैरेड सो आंसर इज पिको फैरेड 69.47 वी कैन से दैट राउंड अबाउट 70 पिको फैरेड ओके सो कौन सा फार्मूला यूज करना है एज पर गिवन डेटा कैसे समझ में आता है आई होप आपको एक प्राइमरी आइडिया आ गया है सो लेट अस नाउ सॉल्व अनदर न्यूमेरिकल व्हिच इज बेस्ड ऑन द सेम कांसेप्ट नाउ यू कैन आल्सो ट्राई विद मी Suppose one wishes to construct a 1 farad capacitor. अब हमें capacitor का value देके रखा है, which is 1 farad. For example, आप समझ लीजिए कि आपको एक capacitor बनाना है, जिसकी capacity 1 farad है. So we wish to construct a capacitor of 1 farad, which is made of circular disc. तो यहाँ पे भी हम जो capacitor का plate रखेंगे, उसको हम circular बनाएंगे. So, circular होगा तो but otherwise उसका radius होगा which is made of circular disc. If the separation between the disc to be kept is 1 millimeter, हमें separation कितना रखना है between two plates? 1 millimeter, that is 10 power minus 3 meter. Okay, what would be the radius of the disc? तो radius कितना रखना होगा? तो I hope आपको question समझ में आ गया है, question में क्या पूछा है? We need to made a capacitor, whose capacity is 1 farad. Using two circular plates capacitor. तो एक प्लेट है ये दूसरी प्लेट है दोनों का शेप सर्कुलर है इसको इस तरीके से साथ में रख दो with the separation 10 power minus 3 meter. तो ये प्लेट जो हम कंसिडर करेंगे उसका रेडियस कितना रखना होगा that is the question. So हम क्या कर सकते हैं अगेन D is there, R is there. So Q and V नहीं दिया है so we will not use Q is equals to CV. We will use C is equals to A epsilon naught upon D. So we know that C is equals to A epsilon naught upon D. Area की जगह हम लोग कर सकते हैं pi r square. Okay, area की जगह हम क्या कर सकते हैं pi r square into epsilon naught upon D. Again हमें r चाहिए, so r square is equals to C d upon pi epsilon naught. अब देखो यहाँ पे मैंने क्या किया है एक simple maths का जो है concept use करेंगे. Divide and multiply by 4. Divide and multiply by 4. ऐसा करने से क्या होगा? Division में जो 1 upon 4 pi epsilon naught आता है, ये 4 pi epsilon naught, वो हमारा k हो जाएगा. Okay, तो calculation थोड़ा easy हो जाएगा. You can also try like this. So, this is 1 by, this is nothing but 1 upon 4 pi epsilon naught, which is k. So, 4 k cd. 4, this is value of k, which is 9 into 10 power 9. C, जितना हमें capacitor बनाना है, 1 and D, that is separation between the plates, 10 power minus 3. So, 9 4s are 36 into 10 to the power 6. Square root करना है, बहुत ही simple सी चीज है, 6 into 10 power 3 meter. Okay, that is 6 kilometer. So, कितना बड़ा radius हमें चाहिए? 6 kilometer का. तो यहां से हमें आइडिया आता है कि 1 फैरेड इज अ वेरी बिग यूनिट ऑफ कैपेसिटेंस यस कैपेसिटी हमें कितनी रखनी है 1 फैरेड रखनी है 1 फैरेड अगर कैपेसिटर का कैपेसिटर बनाना है तो कितनी बड़ी प्लेट चाहिए हमें 6 किलोमीटर का रेडियस वाला बड़ा प्लेट चाहिए यू कैन विजुलाइज दैट कि ये कितना बड़ा जो है रेडियस होगा सो प्रैक्टिकल यूनिट्स ऑफ कैपेसिटर आर नथिंग बट नैनो फैरेड पिको फैरेड लाइक दैट Okay, let us now solve another numerical, which is again going to be based on the same concept. So, a parallel plate capacitor of plate area 25 cm square. So, yaha pe hume plate area deke rakha hai 25 cm square. Sabse pehle aap kya karoge? SI unit mein convert karoge. So, 25 cm square is 25 into 10 power minus 4 meter square. And separation is 1 millimeter. So, distance between two plates is 1 millimeter. 10 power minus 3 meter connected with the battery of 6 volt तो चलो battery हमने लगा दिया है 6 volt का अब यहाँ से आपको idea आना चाहिए अगर battery का value देके रखा है तो कहीं ना कहीं Q is equals to CV हम use करेंगे calculate the charge flown through the battery yes हमें पूछा है charge that is nothing but Q
क्यू आपको निकालना है, वी आपको दिया गया है, somehow अगर आप सी आइडेंटिफाई करो सो वी कैन यूज क्यू इज इक्वल टू सीवी फॉर्मूला। सी के लिए हम लोग क्या करेंगे, सी इज इक्वल टू ए एप्सिलॉन नॉट अपॉन डी। ठीक है, व्हाट इज ए, ए इज नथिंग बट एरिया, जिसके लिए या तो आपको एरिया दे के रखा है, अगर नहीं दिया है तो आपको रेडियस दिया जाएगा। सो एरिया इज 25 इनटू 10 पावर माइनस 4, एप्सिलॉन नॉट इज 8.85, बहुत ही सिंपल सी चीज है, डिवाइड बाय डी, दिस इज सेपरेशन बिटवीन टू प्लेट, बहुत ही सिंपल सा मैथमेटिक्स है। आप इसको सॉल्व करोगे 10 के अंदर पावर ऑलमोस्ट हर बार 10 पावर माइनस 30 ही आता है। बाय सॉल्विंग दिस डेटा वी विल गेट 25 इनटू 10 पावर माइनस 13, मैं हमेशा आंसर लाने का ट्राई करता हूँ पी को 9 ओम माइक्रो इस तरीके से। सो 22.12 इनटू 10 पावर माइनस 12 फैरेड, व्हिच इज 22.12 पीको फैरेड। तो ये तो हमें मिल गया सी, लेकिन हमें सी नहीं चाहिए था, हमें तो चाहिए था क्यू, जिसके लिए भी देके रखा था, सी मिसिंग था, सो वी हैव टू फाइंड दिस सी। नाउ कौन सा फॉर्मूला हमें यूज करना चाहिए, क्यू इज इक्वल टू सी वी। सो वी नो दैट क्यू इज इक्वल टू सी वी। सी कौन सा हम जो यहाँ पे लेके आए, दैट इज 2.12 into 10 power minus 12 into V, which is nothing but the 6 volt. इसको जो है calculate करोगे 132.75 into 10 power minus 12. Again, this is nothing but mathematics. So Q is equals to 132.75 pico coulomb, because coulomb is the unit of charge. नेक्स्ट, इसके पार्ट टू में हमें क्या पूछा गया है, आई गेस आपको समझ में आ रहा है, हम एक ही पैटर्न के न्यूमेरिकल सॉल्व कर रहे हैं, हर एक न्यूमेरिकल में कुछ ना कुछ नई जो चीज है वो आपको दिख जाएगी। यहाँ पे नया क्या है, सेकंड पार्ट है हाउ मच वर्क हैज टू बी डन बाय द बैटरी ड्यूरिंग दिस प्रोसीजर। ठीक है, चार्ज कितना फ्लो करेगा, इतना। चार्ज को फ्लो कराने के लिए हमें क्या चाहिए, पोटेंशियल डिफरेंस। चार्ज एंड पोटेंशियल डिफरेंस जहां पे इकट्ठा होता है वहां पे आती है बैटरी। परफेक्ट, सो वी हैव अ फॉर्मूला फ्रॉम योर चैप्टर नंबर 2, दैट इज नथिंग बट कैपेसिटेंस, W is equal to Q into V. Q कौन सा, जिसको हमें सर्किट में लेके आना है, V कौन सा, जो कि पहले से प्रेजेंट है। So my Q is nothing but 132.75 pico coulomb, that is 132.75 into 10 power minus 12 and into V. V कौन सा, 6. So इसको मल्टीप्लाई करो and जो भी आंसर आता है मेरा है 796.5 pico joule. Okay, इसको आप 10 के पावर में भी रख सकते हो, 10 का पावर माइनस 10, माइनस 12, कुछ भी आप कर सकते हो, there is no issue. Main है concept, concept दिमाग में आ जाएगा, then it is very very easy. So let us now solve another numerical. And यहाँ पे आपको आपका concept जो है वो verify करना है कि अब तक आपने जो सीखा क्या वो एकदम clear है, नहीं है? Yes. So parallel plate capacitor of plate area 25 centimeter square. So again area is given to us 25 centimeter square, which is 25 into 10 power minus 4 meter square, and separation of 2 millimeter. Separation of 2 millimeter. So D is 2 millimeter. आपको A दे के रखा है, आपको D दे के रखा है. So सबसे पहले आपके दिमाग में ये जो है चीज स्ट्राइक होनी चाहिए. We must use the formula C is equals to A epsilon naught upon D. Perfect, great. Connected by the battery of 12 volt, यहाँ पे तो बैटरी भी दी गई है, so Q वाला फॉर्मूला भी कहीं ना कहीं पे हमें यूज करना होगा, yes? So in part A, we need to find the charge on the capacitor. हमें निकालना है charge, that is nothing but Q. So we know that Q is equal to CV. V आपको देके रखा है, again C आपको नहीं है, आपके पास नहीं है, तो आप क्या करोगे, C के लिए फॉर्मूला यूज करोगे A epsilon naught upon D. So let us start with C is equal to epsilon upon D. A is 25 into 10 power minus 4, E naught यही है, and B is 2 into 10 power minus 3. अगर आपने सही से कैलकुलेशन किया है, आपको आइडिया आ गया होगा कि ये जो नंबर है ये वापस आया है, 25 into 8.85 in the previous question भी आई गेस यही था. So ultimately ये ऐसे कॉमन नंबर है जो रिपीटेडली आएंगे, तो ये मल्टीप्लीकेशन अगर आपको याद रहता है तो बहुत ही बढ़िया चीज है. So 25 into 8.85 divided by 2 into 10 power minus 3. Let us solve this numbers. So jab aap isko solve karoge, you will get 11 into 10 power minus 12. And again in this capacitor, so you need this farad. So capacitance hame mil gaya hai. Hame kya chahiye tha? Charge on the capacitor. Charge on the capacitor. So we know that Q is equal to CV. Q is equal to C into V.
सी है 11 पिकोफैरेड एंड बी हमें देके रखा है 12 वोल्ट व्हिच इज हियर. सो 11 इनटू 12 बहुत ही सिंपल सी चीज है 132 इनटू 10 पावर माइनस 12 एंड यूनिट मस्ट बी कूलम. तो पार्ट ए तो आपका हो गया. पार्ट बी के अंदर आपको क्या पूछा है, द प्लेट सेपरेशन इज नाउ डिक्रीज टू 1 मिलीमीटर है ना. पहले कितना सेपरेशन था 2 मिलीमीटर का, अब कितना सेपरेशन हो चुका है 1 मिलीमीटर का. तो ये कॉन्सेप्ट बेस्ड न्यूमेरिकल है. कॉन्सेप्ट हमें कौन सा यूज करना होगा, c वी नो दैट c इज इक्वल टू एप्सिलॉन अपॉन d, c इज इक्वल टू a एप्सिलॉन अपॉन d. यहां पे पहले सेपरेशन कितना था 2 मिलीमीटर, पहले सेपरेशन कितना था 2 मिलीमीटर, अब कितना कर रहे हैं 1 मिलीमीटर. सो आपका दिमाग क्या कहता है, अगर हम लोग b को कम करेंगे दैट इज डिनोमिनेटर को कम करोगे तो जो न्यूमरेटर है वो बढ़ना चाहिए, डिनोमिनेटर को कम करो तो न्यूमरेटर बढ़ेगा, सेपरेशन को कम करोगे तो कैपेसिटी बढ़ेगी. बहुत ही सिंपल सी चीज है, ठीक है ना. तो पहले जितनी कैपेसिटी होगी क्योंकि हमने d को कम कर दिया है तो कैपेसिटी बढ़ना चाहिए. सो लेट अस सी दिस, नॉट ओनली दैट सेपरेशन कितना कर दिया है, आधा कर दिया है, ठीक है. सेपरेशन 2 का 1 किया है दैट इज रिड्यूसेस टू हाफ, तो क्या होगा कैपेसिटेंस 2 टाइम हो जाना चाहिए. So let us now solve the capacitor with the new value. C prime is equal to A E naught upon D prime. That is new value. Upar ka value wahi rahega. Yahan pe D 2 into 10 power minus 3 tha. Yahan pe D 10 power minus 3 hai. Simple si to cheez hai. Yahan pe jo 2 tha wo yahan pe nahi hai. To humar aap isko solve karoge. Hamara answer multiply by 2 ho jana chahiye. Yahan pe 110 tha. Yahan pe 220 ho gaya. So 22 into 10 power minus 12 farad. अब हमें क्या चाहिए, Q चाहिए. तो we know that Q is equal to CV. कौन सा C अब हम यूज करेंगे, नया वाला with new separation. So Q2 that is new value of charge is C prime into V. C ये वाला 22 into 10 power minus 12 and V is 12. इसको solve करोगे तो simple सी चीज़ है, इसका double ही होना चाहिए, बाकी सब तो as it is था. So 264 into 10 power minus 12 कूलम. Okay? तो ये आ गया नया चार्ज. पहले इतना चार्ज था, अब इतना चार्ज है. अब हमें क्या पूछा है, फाइंड द एक्स्ट्रा चार्ज गिवन बाय द बैटरी टू द पॉजिटिव प्लेट. तो लॉजिक क्या था यहाँ पे, बहुत ही सिंपल सी चीज है. लॉजिक क्या है हमारे पास, वी नो दैट कि जब हम सेपरेशन को कम करेंगे दैट इज डी को कम करेंगे, सी बढ़ना चाहिए. सी बढ़ेगा तो फ्रॉम द फॉर्मूला, हमारे पास कौन सा फॉर्मूला है, वी हैव क्यू इज इक्वल्स टू सी वी. अगर सी बढ़ेगा तो क्यू भी तो बढ़ना चाहिए, ठीक है ना. अगर c बढ़ेगा तो q भी तो बढ़ना चाहिए, बिकॉज दे आर इन द डायरेक्ट प्रोपोर्शन. तो लॉजिक क्या कहता है, पहले जितना चार्ज था अब उससे ज्यादा चार्ज मिलेगा इसको. पहले c का वैल्यू कम था तो कम चार्ज, अब c का वैल्यू बढ़ा तो चार्ज भी बढ़ना चाहिए. तो ये है बढ़ा हुआ चार्ज, ये है पहले का चार्ज. तो कितना ज्यादा चार्ज आया यही तो हमें पूछा है. फाइंड द एक्स्ट्रा चार्ज गिवन टू द बैटरी बाय द पॉजिटिव प्लेट, ठीक है ना. C का वैल्यू आपने बढ़ा दिया, C का वैल्यू बढ़ेगा, कैपेसिटी बढ़ी तो चार्ज भी बढ़ना चाहिए. कितना बढ़ेगा, ठीक है. तो कितना बढ़ा, पहले इतना था अब इतना है, दोनों का डिफरेंस. बहुत ही सिंपल है. तो एक्स्ट्रा चार्ज कितना मिलेगा इसको, कितना एक्स्ट्रा चार्ज मिलेगा, एक्स्ट्रा चार्ज जो है इसको मिलेगा दैट इज नथिंग बट अब का चार्ज माइनस पहले का चार्ज, दैट इज 264 माइनस 132. So your answer would be 132 into 10 power minus 12 coulomb. Yes, 132 pico coulomb. ठीक है, you can try with different data. ये वाला question बहुत सारी बार previous year में आपको मिलेगा in any of the competitive test, चाहे आप NEET ले लो, चाहे आप JEE ले लो, या पूरे इंडिया की जो competitive test है, सब बहुत सारी data के numerical आपको मिलेंगे, जिसके अंदर D बदला जाएगा. डी बदलेंगे तो सी बदलेगा, सी बदलेगा तो चार्ज बदलेगा, तो चार्ज में कितना डिफरेंस आएगा, इस तरीके से आपको क्वेश्चन जो पूछा जाते हैं. डी को यहाँ पे आधा किया, फॉर एग्जांपल इफ इट इज रिड्यूस टू फोर्थ पार्ट तो क्या होगा, ये चार गुना हो जाएगा, ये चार गुना हो जाएगा, तो चार्ज जो है वो भी 4 टाइम्स हो जाएगा, ठीक है. तो यहाँ पे आंसर जो 2q हुआ उसकी जगह 4q हो जाएगा. फिर आप डिफरेंस निकालोगे तो 4q माइनस q दैट वुड बी 3q. सिंपल सी चीज है. तो इस तरीके से दिमाग लगा के आप इसको सॉल्व कर सकते हो. यहाँ पे सेपरेशन कम किया, फॉर एग्जांपल सेपरेशन को डबल करो
तो क्या होगा, ये डबल हो जाएगा, ये डबल हो जाएगा, तो सी जो है वो आधा हो जाएगा, सी आधा हो जाएगा तो चार्ज जो है वो भी आधा हो जाएगा। चार्ज अगर रिड्यूस टू हाफ हो जाएगा तो चार्ज दिया नहीं जाएगा बल्कि चार्ज जो है वहां से निकाला जाएगा, कितना पहले होगा उसका आधा। तो लाइक दिस, आप जो हमने सबसे पहली स्लाइड में हमने जो फॉर्मूला देखा, सिर्फ इतने सिंपल से फॉर्मूला का यूज करते हुए बहुत सारी जो है आप टेस्ट के एमसीक्यू जो है जो कि सी के ऊपर बेस्ड है वो आप सॉल्व कर सकते हो। ठीक है, आई होप कि ये जो सेशन है आपको बहुत ही अच्छी तरीके से समझ में आया होगा। अगर आपको कुछ भी डाउट है देन आप जो है कमेंट के अंदर पूछ सकते हो। वी विल ट्राई टू गिव द आंसर एज सून एज पॉसिबल। नेक्स्ट आपको कौन सा क्लास देखना है, कौन सा कॉन्सेप्ट आपको समझना है, वो भी आप कमेंट कर सकते हो। अगर आपके पास कोई भी सजेशन है रिलेटेड टू दिस क्लास वो भी आप दे सकते हो। नेक्स्ट क्लास जो हमारी तरफ से आपको मिलेगा, आप कमेंट करोगे वो तो होगा ही होगा, लेकिन साथ में नेक्स्ट जो इसके बाद क्लास आने वाला है दैट इज किरचॉफ लॉस रिलेटेड टू द कैपेसिटर। ठीक है ना, किरचॉफ का जो फर्स्ट रूल है, सेकंड रूल है, वो कैपेसिटर में आप किस तरीके से अप्लाई कर सकते हो वो हम लोग जो है देखेंगे। उसके बाद जो है हम जो कैपेसिटर के अंदर कॉम्प्लिकेटेड सर्किट है उसको किस तरीके से सॉल्व कर सकते हैं वो भी हम लोग देखेंगे। सो आई होप यू एंजॉयड दिस सेशन। इफ यू हैव एनी डाउट प्लीज फ्री टू आस्क इन द कमेंट। थैंक यू वेरी मच। वी विल मीट इन द नेक्स्ट क्लास वेरी सून। थैंक यू।